हे गाइस, वेलकम बैक टू द माय चैनल और मैं आपका दोस्त संजीव डबास। आई होप आप सब अच्छे होंगे। और भाई आप देख रहे हैं चित्ता डबास वीडियोस। और भाई आज सुबह सुबह उठ गया है। मैं उठ गया था 5:30-6 बजे से, फिर वापस नींद आ गई तो भाई वापस लुढ़क गया। और भाई माई उठाई दी थी क्योंकि आज हमने जाना है माई के पेपर तय। आज इसका पेपर है। और भाई कोमू भी मारी उठ रही है, फिलहाल अकेली छोड़ रखी है कमरे में। क्यों अगर ये उसकी गला हम 5 मिनट रुक गए तो फिर वह हमारे साथ रहोगे ना, तो भाई अकेले नहीं रहे। तो भाई अब माई ने बना दिया नाश्ता करके फटाफट निकलूँगा। वही अपना सेम रूटीन पेपर वाले दिन का सीएनजी लेकर आनी है भाई गाड़ी में, और फिर निकलने की करेंगे तैयारी। अरे भाई माई ने कर रखी तैयारी, सुबह सुबह परांठे चाय और भाई वो भी अचार के साथ। भाई पेपर की किसी तैयारी है भाई, पेपर की तैसी तैयारी हुआ है। कोमू कामू संभालनी पड़ा है, घर का काम हो जाओ है। पर बाकी देखो रिजल्ट आओगा तो भाई सबने बेरा पाटे जाओगा के रहा पेपर का। भाई सुबह सुबह चाह परांठे मिल जा चार अल्लाह स्वाद आ जाएगा। तो एक नंबर के बन रहे भाई। कई बार सोचा चाह परांठे खाते सुबह जल्दी उठ जाओ, काफी का उल्टे सो जाओ। हाँ भाई कोमू, हाँ भाई उठ गई तुम्हारी कोमू। ये हम इसने ठाला है दूसरे कमरे में अपने। हाँ घूमी जाएगा आज। अरे आज घूमी जाएगा। आज मम्मी का पेपर है। ओ गुड मॉर्निंग बोल दे सबको, बोल दे गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। ओ गुड मॉर्निंग भाई। सीएनजी भरवा का चाल पड़े आड़े थे। बाकी टाइम लग गया थोड़ा सा, भीड़ ज़्यादा मिल रही हमने। और भाई टाइम हो गया 8:07। तो लगभग भाई माई ने तैयारी कर ली होगी, पैकिंग वैकिंग कर दी होगी, तो कोई दिक्कत ना आना। तो भाई टाइम लग जाएगा, आज हमने थोड़ा फास्ट चलना पड़ेगा। और भाई आज हमारे गला जाओगा नीरज, जो कि वेट करने लग रहा है। बस 5 मिनट में नीरज ने ले लेंगे उसके घर पे। और भाई आज मौसम पूरी गर्मी में है, पूरा कसूता घाम लेकर रहा। आज खेता में पूरा घाम आ लिया है। और भाई नुअर है तो भाई आज को मुँह हो जाएगी दुखी, क्योंकि मेरा ना पिछली बार तो एसी भी डाउन हो रहा गाड़ी का, दिखाने का इसने टाइम लग गया नहीं। तो भाई देखो क्या रहेगा। एक बारिश हुई है 2 दिन पहला, करीब उल्टा उससे ज़्यादा गर्मी हो गई है। सारे चाल पड़े हैं, घर से चल 15 मिनट होगी। और हमने 4 नंबर का जाम कर दिया पार। और भाई हमारी को खेलने लग रही आज नीरज गला। और आज का साथ नहीं मारे हमारा नीरज। मैडी भाई हो गया था बीमार, और नीरज के निपट के पेपर निपटे ना है आज के दिन ना है। अच्छा आज पेपर नहीं है, मतलब रह रहे हैं वैसे। पेपर तो 5 तारीख से ही है, 2 महीने का टाइम पीरियड चला रखे। इतनी गैप दे रखे पेपर, मतलब तैयारी करने का पूरा टाइम दे रखा है। तैयारी करने का नहीं, टाइम वेस्ट करने का टाइम। कोई नहीं, मौज हो रही, मतलब टेंशन भरी है। हाँ टेंशन हम फ्री रहे। वो पढ़ना वह बात है, चाहे 1 दिन की छुट्टी हो चाहे 10 दिन की, 1 दिन पढ़ना हो। नहीं पढ़ना हमें पेपर से 1 दिन पहले ही होता है। तो 5 से 20 ही है भाई, कभी पढ़ कर आज नहीं है अभी। हाँ भाई अक्षरधाम फ्लाईओवर है ये, अब मेट्रो स्टेशन आ जाएगा अक्षरधाम का। एड़ा जाम में फंस रहे हैं, और पिछली बार भी नुआ आया था। तो भाई टाइम हो गया है 9:45। टाइम बहुत है, बाकी नुआ जाम मिलता रहा तो टाइम सारा खपत हो जाएगी। कुछ नहीं मेरा पट्टे की तैयार है भाई। सही बात है, जाम का कोई भरोसा नहीं, कितना टाइम लगा दे। लेकिन नो आई भी
फ्लाईओवर पर चढ़ना है सीधा सीधा रात 15 मिनट का रह रहा, लेकिन देखो कितना टाइम लगता है जाम की वजह से। भाई बिल्कुल आगे तो ही जाम है यो भाई। सेंटर के उड़े काफ है, हम पहुंच गए अपने पार्क में और फिलहाल हम वेट कर रहे हैं। टाइम 10:15 हुए हैं। आधी गाड़ी का एसी कम काम कर रहा है, कम काम ही नहीं कर कतिये ना कर रहा। तो भाई आज देखते हैं क्या रहेगा। इसलिए कोमू ने आड़ पार्क के बाहर बिठानी पड़ेगी। आज चटाई उटाई लेकर आ रहे हम, बस हवा चलती रहो। हवा ना चलती पाई तो दिक्कत हो जाएगी। बाकी आज नीरज से कोमू नीरज दौरे भी रुक जा है। देखेंगे क्या रहेगा भाई आज। उस दिन यो मैडी दौरा 1 मिनट नहीं रुक के भाई जब रोना शुरू कर दिया इसने। बाकी चाय पानी पीऊंगे हम और फिर मायने छोड़ेंगे ये पेपर में। और भाई फिर हम 3 होंगे बस, कोमू और हम तो। ओए कोमू कोमू है वीडियो बन गई। अरे व्लॉग चालू हो गया। हाय बोल दे, हाय हाय बोल दे, हाय बोल दे हेलो गाइस, बोल दो, बोल दे हेलो गाइस। नहीं बोलना। क्या रे पापा बहुत गर्मी लग रही है। गर्मी लग रही है मेरे बेडरूम में। ओह माय गॉड कोमू। खुशी देखो देखो पापा कहाँ आपको बुला रहे हैं हम। ओए उधर देखो। ओए ओय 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 ओय। अरे अरे ना गर्मी लग गया सलमान। बहुत गर्मी ले भाई सेंटर पे पहुंच गए हैं। और भाई एक बार देखा हुआ माइक आज क्लास व्लास चेंज तो ना हो रही है। भाई कोमू कितना गई आज तू पार्क में आ गई हैं? ले काट देता पार्क में आ गई। ओए भाई राज्य हो रहा। आज हम इन्हें पार्क में ले आए। एसी था डाउन हमारी गाड़ी का, गर्मी बहुत हो रही, बाहर घाम पड़ा है। और भाई पार्क देखो अच्छा बड़ा, दूर दूर तो ही हवा चलती रहेगी तो ठीक है। बाकी हवा नीरज सही हवा लग रही तरह चल रहा भाई काम। भाई पार्क में 1 नंबर का मौसम हो रहा है आज कितनी। बस थोड़ा सा आड़ा फैक्ट्री सा एरिया आज भी रहना कितना धुआं सा हुआ बीच बीच में ना, तो फिर तो ठीक हो जा है। और बाकी टाइम काट लेंगे आज हम। कोमू आड़ा मस्त है, रिलैक्स है, सोने की तैयारी में है। भाई 12:15 हो गए दोपहर के। और बोलू मारी उठ गई है, लगभग 1.25 घंटा सोई है। और फिलहाल तो रोती नहीं, बस उठ कर देखने लग रही है, हंसन लग रही है। हवा मस्त लग रही है आज पार्क में। और भाई हम ले आए हैं अपने पेट पूजा का सामान। और खाने में भाई पूरी सब्जी। और भाई रायता इसका ख़त्म हो गया था तो नीरज दूसरी दुकान पर गया, देखो उड़े मिल जाता है। हाँ भाई होगी नींद पूरी। हाँ आए हाय अला नींदी पूरी होगी भाई। अरे पूरी होगी भाई। अरे भाई अरे भाई हाँ ओ ये भाई छोले और आलू की सब्जी पूरी। और भाई रायता ले खाए थे, हमने कर दिया शुरू। कैसा टेस्ट है भाई? 1 नंबर का टेस्ट है भाई। इनका रायता तो भाई नीरज के अंकल आड़ा है, तो पिछले व्लॉग में दिखाया था। इसका हो गया था ख़त्म। और भाई कोमू आड़े मौज ले रही है। क्या हो गया? क्या कर रहा है? ओ ओ हाँ भाई कोमू ठीक ठाक, क्या हाल चाल? कैसा लगा आज का दिन तेरे को यहाँ के ग्राउंड में? हैं मजे आ गए? मजे आ गए। हाँ तो भाई हमने आज जगह चेंज कर दिया है। उड़ा आ गया था गांव पर ना, और ईब कर लिया और ना पेड़ दूर दूर थी पेड़ है आड़े कितना गाल लो। पर भाई एक समस्या है, कीड़े और मकोड़े आड़े गणे हैं। टाउन तो बचा कर रखनी पड़ा है।
और भाई आज यह मस्त खेलन लाग रही है, इसका कोई समस्या नहीं है ना भाई, है ना। बस थोड़ी सी गर्म हवा होगी, पैर होगी भाई 1:05। तो अब हवा भी ठंडी ना रही, इतनी गरम सी हवा लगने लगी। छाँ है पर ठीक है। तो अब थोड़ा टाइम हो रहा है, पहले गिर जाएंगे हम भी अड़ते हैं। और कम फिर गाड़ी में पहुंच जाएगी। हैं हाँ घर है भाई, घर आ जाओगी, घर आ आड़े छोड़ दे तने, छोड़ दे मैं नु कहा भाई क्यों मजाक कर रहा है काची आ गई, इतना गंदा मजाक है भाई। चाल पड़े हैं भाई का पेपर हो गया था आज, कम से कम या 15-20 मिनट पहला पेपर कराई। और भाई टाइम तो पहला निकल लिया, जाती आना देखा था जाम लग रहा था पूरा एक्सप्रेस वे पे। फिर आज पुलिस चेकिंग चल रही है जगह जगह पर ही भाई। तो भाई हमने पहला गूगल पर चेक कर लिया था, फिलहाल कोई जाम नहीं है और कति खाली रोड चल रहे हैं सुपर फास्ट। एक घर आप पहुँचे और फिर मिलते आपते रास्ते में कुछ मिला तो वहीं दिखाएंगे। हाँ भाई नीरज ठीक बात है कति, बिल्कुल भाई। भाई घर आ गए थे, पेपर दे गए 3:45 बजे। आज कभी फास्टम फास्ट आए, कोई जाम नहीं मिल रहा हमने। और भाई फिर मैं चला गया ऑफिस में, काम था ऑफिस का काम निपटा गया, सीधा आया हूँ घर। और भाई घर आकर लग रही थी भूख, तो 1-2 केले खा लिए और हमारी कोमू भी उठ गया। हाँ भाई कोमू, ए भाई कोमू, हेलो। तो भाई अब करते हैं थोड़ा सा रेस्ट, क्योंकि आने के बाद तो रेस्ट नहीं कर लिया मैंने। आज सुबह तो बस काम चल रहे हैं। सुबह स्टार्ट हो गए थे 7 बजे और अब के टाइम हो गया भाई 7 बजने में 7 मिनट रह रही है। आज तो ऐसा हो रहा है और नु है चलते चलते। तो भाई थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। हाँ भाई क्या कर रहा है कोमू, अपनी मम्मी को छोड़, क्या कर रही है तू, क्या कर रहा है तू, हैं क्या हो गया, क्या हो गया भाई, क्यों शोर मचा रही है। हाँ भाई इसका मूड का कुछ नहीं बेरा, कद के करन लाग जावा है। ये भी खेलने लाग रही थी, अरे है कर रही है अपने आप बात करे जावा। तू क्या बात करती है तू, तेरे को सब देख रहे हैं, सब देख रहे तू अपने आप ही बात करती है इसका भाई नु है जब मूड में अपने आप खेलने लग जाए। भाई अपना खाना रेडी हो रहा है और आज खाने में अपना कोई मूड नहीं था कुछ भी बनवाने का। तो भाई सुबह जो खाया था आज वही मैंने शाम को बनवाया। और आपने देखा था सुबह क्या खाया था, सिंपल परांठे चाय अचार के साथ। तो आज वही खाकर बस सो जाऊँगा। थकान बहुत ज़्यादा हो रही है आज भाई, पूरा दिन गया ना तो सो पाया, रेस्ट भी ना मिल रहा भाई। फिलहाल को मुँह सोन लग रही है और माई ने खाना बना दिया है, ये बस सर्व कर खाने की शुरुआत करेंगे। चाय उबलने लग रही है, चाय भाई बस और 5 मिनट में रेडी हो जाएगी और फिर खाते हैं अपना खाना। वहाँ तो आते टाइम बिल्कुल खाली रोड मिले, लगभग 1.5 घंटे में घर आ गए थे और लगा नहीं था कि आज की तो सफ़र करा। पर मेरा नाते फिर ऑफिस के काम तक गया, फिर शाम में वापस आया, भूख भी लग गई आज भाई। वही बस वे पूरी खाई थी 4 और तो कुछ ना खाया, और शाम में ये 2 केले खाए थे। तो आज भाई एनर्जी डाउन है शरीर की। अब परांठे वरांठे खा लेंगे चाह की गला, जब थोड़ा सा शरीर लगा कि हाँ भाई यही है एनर्जी शरीर में। अरे भाई आज यह भी डाउन है, पानी पीवाया और कुछ नहीं पी रही। इसका जुकाम हो गया, जुकाम रोज तो भाई जुकाम की गोली खाने लग रही, इसका जुकाम ठीक नहीं हो लिया।
तेरा पेपरा का जुकाम है 26 न जाएगा। सर्द गरम ऐसे काम नहीं होगा हमारे में। भाई खाना खा लिया, खाना कर दिया हमने फिनिश। आज बताया था वही था सब कुछ। और भाई टाइम हो गया 9, शाम के 9 बज गए। और खाना खाने के बाद भाई थोड़ा सा मीठा हो जाए। और भाई कोमू भी उठ गया फिलहाल। हमारा सारा काम रेडी हो गया और काम भी निपट गया। तो आज का दिन भाई ठीक ठाक बढ़िया रहा, दुखी भी हुए। और भाई इस वीडियो को हम करते हैं आज यहीं ख़त्म। आपसे मिलेंगे एक नई वीडियो में। तो भाई वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करो, शेयर करो और भाई चैनल में सब्सक्राइब कर दो। और भाई आपसे मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय, गुड नाइट, टेक केयर।